हेलो फ्रेंड्स, सर्दियाँ आ चुकी हैं और सर्दी में अक्सर सर्दी जुकाम बुखार लगा ही रहता है। तो उसके लिए मैं आज बहुत ही इम्यूनिटी बूस्टर रेसिपी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए मैंने ली है अदरक और ये हल्दी है, कच्ची हल्दी। तो अदरक का छिलका उतार लेंगे। आसानी से जितना छिलका उतरे हमें उतार लेना है। अदरक का छिलका मैंने उतार लिया है और ये जो कच्ची हल्दी है इसका भी छिलका उतार लेंगे। मार्केट में आसानी से आपको कच्ची हल्दी मिल जाएगी। ये हल्दी मुझे पड़ोस वाले अंकल जी ने दी है। उनके बागान में हल्दी थी तो थोड़ी सी हल्दी उन्होंने मुझे भी दी थी, तो मैं इसे को यूज कर ले रही हूँ। और हल्दी बहुत गुणकारी होती है, तो इसका छिलका हमें अच्छे से उतार लेना है। और ये जो ताजी हल्दी का टुकड़ा होता है, अगर इसे आप बो देंगे तो आपके यहाँ भी हल्दी का पेड़ उग जाएगा। बहुत अच्छे से हमें हल्दी को छील लेना है कि अदरक की अपेक्षा इसका जो छिलका होता है ये मोटा होता है। तो ये मैंने अदरक और हल्दी ले ली है और अदरक हल्दी का लगभग दुगना है, तो इसी मात्रा में हमें लेना है। अब इसे बारीक काट लेंगे ताकि इसे पीसने में आसानी हो। जब भी सर्दी का मौसम आता है ये रेसिपी मैं जरूर बना के रखती हूँ। मैं जल्दी दवाई वगैरह यूज नहीं करती हूँ, घरेलू रेसिपी से ही काम चलाती हूँ। अदरक को मैंने चॉप कर लिया, अब हल्दी को भी चॉप कर लेंगे। और ये कच्ची हल्दी, इसका एकदम नेचुरल कलर है। और ये हल्दी का बिल्कुल नेचुरल कलर। अब इसे पीस कर ले आते हैं। आइए हम अपनी रेसिपी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैं पैन में डाल देती हूँ 1 चम्मच के लगभग घी। अब इसमें ऐड कर देती हूँ गुड़। पहले गुड़ को हमें मेल्ट कर लेना है। गैस की फ्लेम को एकदम स्लो रखना है और बीच बीच में चलाते हुए गुड़ को मेल्ट करना है। गुड़ बढ़िया से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड करूंगी अदरक और हल्दी के पेस्ट को। इसे मैंने बिना पानी यूज किए हुए एकदम बारीक पीसा है। तो मिक्सी को रोक रोक कर बिना पानी यूज किए हमें इसे बारीक पीस लेना है। अब गुड़ में इसे मिक्स करेंगे। गुड़ की तासीर गर्म होती है तो सर्दी में गुड़ भी फायदेमंद होता है। और सिंपल अदरक या सिंपल हल्दी अगर खाने के लिए कहिए तो ये थोड़ी थोड़ी कड़वी लगती है, तो ऐसे कोई खाना नहीं चाहता, तो मैं ऐसे ही बनाकर रख दे रही हूँ। अब इसमें ऐड करेंगे 5-6 काली मिर्च। इसका मैंने पाउडर बना लिया है। ये ऑप्शनल है,
लेकिन सर्दी में ये भी फायदेमंद होता है। और थोड़ा सा काला नमक। अब ये रेसिपी बिल्कुल चटपटी बन जा रही है। अब इसे चलाते हुए हमें अच्छे से सुखा लेना है। चलाते हुए हमें इसे सुखा लेना है। और हाथों में भी हल्दी का कलर बहुत अच्छे से आ गया है, जबकि मैंने थोड़ी सी ही हल्दी ली थी। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इस टाइम पर। तो बढ़िया से सूख चुका है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देंगे। तो ये जो मैंने बनाया हुआ था ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब इसे थोड़ा सा उठाएंगे और हाथों की मदद से गोली जैसा बना लेंगे। ठंडा होने के बाद बहुत आराम से गोली हमारी बन जाएगी। अपनी पसंद का आप कोई सा भी शेप दे सकते हैं। मैं इसे एकदम गोली जैसा शेप दे रही हूँ, जैसे गोली हमारी होती है वैसे ही मैं इसे बना रही हूँ। बाजार से हम महंगी दवाइयां लेकर आते हैं, उससे अच्छा है ये। सुबह शाम एक गोली खाइए, सर्दी खांसी जुकाम सब कुछ छू मंतर हो जाएगा। तो सारी गोली ऐसे बना लेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, हमारी इम्यूनिटी बूस्टर गोली बनकर रेडी है। सुबह शाम आप एक गोली खाइए, सर्दी जुकाम फीवर कुछ भी आपको नहीं होगा, आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। और बाजार से आपको महंगी दवाइयां भी नहीं लानी पड़ेगी। और नेचुरल हल्दी का कलर ये देखिए, मेरे हाथ बिल्कुल पीले पीले हो चुके हैं। तो आप भी इसे बनाइए और एंजॉय करिए। घर का खाना खाइए, स्वस्थ रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।